बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको होम्योपैथी की मेडिसिन एक्लेफे इंडिका के बारे में इंफॉर्मेशन दूंगा कि ये होम्योपैथी की मेडिसिन एक्लेफे इंडिका कौन कौन सी डिजीज़ में हमें इस्तेमाल करनी चाहिए, जिस्म के मुख्तलिफ अज़ा पे इस मेडिसिन के कौन से साइन और सिम्टम जो है ना वो देखने में आते हैं। इसके अलावा ये मेडिसिन जिस्म के किन अज़ा पे असर करती है, तो ये तमाम इंफॉर्मेशन मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा। तो मेरी अब सबसे गुजारिश है कि इस वीडियो को एंड तक लाजमी देखें, ताकि अगर किसी को इस तरह के साइन और सिम्टम जो है ना वो महसूस हो रहे हैं, नज़र आ रहे हैं, तो ये मेडिसिन इस्तेमाल कर सकता है। मैं हूं डॉक्टर उमर और मैं आपको अपने चैनल होम्योटेक में खुश आमदीद कहता हूं। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इसे हम कौन से पोटेंशियल में इस्तेमाल करना चाहिए, दिन में कितने टाइम इस्तेमाल करना चाहिए। ये तमाम इन्फॉर्मेशन मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा। मेडिसिन एक्लेफे इंडिका लॉर्ड किंगडम की मेडिसिन है। ये मेडिसिन ब्रोंकाइटिस यानी फेफड़ों पे इस मेडिसिन का बहुत अच्छा जो रोल है वो देखने में आता है। इसके अलावा ये जिल्द पे बहुत अच्छा असर करती है। उसके अलावा ये निमोनिया के केस में बहुत अच्छा जो है ना वो इसका रोल देखने में आता है। मलेरिया की कंडीशन में ये मेडिसिन जो है ना वो बहुत अच्छा रोल देखने में आता है। इसके अलावा इस मेडिसिन को जॉन्डिस में इस्तेमाल करना चाहिए। इसके अलावा ये एलिमेंट्री कनाल इसमें मेडिसिन बहुत अच्छा असर करती है। अल्सरेटिव कोलाइटिस पे इस मेडिसिन का बहुत अच्छा रोल जो है ना वो देखने में आता है। ये तमाम डिजीज़ में ये मेडिसिन जो है ना ये बहुत अच्छा जो है ना वो रोल प्ले करता है। सिम्टम इस मेडिसिन को हमें जिस्म के मुख्तलिफ अज़ा पे इस मेडिसिन के साइन और सिम्टम जो है ना वो इसकी बात करते हैं। तो ऐसे पेशेंट जिनको ब्रोंकाइटिस का मसला है और उनको खांसते इतनी शदीद खांसी होती है, तो उसमें कभी कभार जो है ना वो ब्लड जो है ना वो देखने में आता है। और उसके साथ अगर किसी पेशेंट को ट्यूबरकुलोसिस का मसला है और ट्यूबरकुलोसिस के साथ मरीज़ को इतनी शदीद खांसी होती है कि खांसी में जो है ना उनको ब्लड जो है ना ब्लड का क्लॉट जो है ना वो कभी कभार जो है ना वो देखने में आता है। तो ऐसे लोग जिनको ट्यूबरकुलोसिस का मसला हो, जिनको निमोनिया का मसला हो, या जिनको ब्रोंकाइटिस जो है ना वो क्रोनिक ब्रोंकाइटिस हो गया हो, इन तमाम केसेस में जो होम्योपैथी मेडिसिन एक्लेफे इंडिका जो है ना ये बहुत अच्छा रोल प्ले करती है। उसके साथ ऐसे लोग जिनको कभी कभार ब्लडी वोमिटिंग का इशू बन गया हो और जब भी कभी उनको खांसी होती है तो उसके साथ जो है उनको एक उल्ट वोमिटिंग की जो है ना वो सिम्टम जो है ना वो देखने में आते हैं। उसके साथ जो है ना हल्का सा ब्लड जो है ना ब्लड का दबका जो है ना वो बाहर निकलता हो, ऐसे लोगों के लिए ये होम्योपैथी की मेडिसिन जो है ना एक्लेफे इंडिका जो है ना वो बहुत अच्छा रोल प्ले करती है। ये ब्लड को जो है ना वो रोकती है और मरीज़ को जो है ना वो एक ब्रोंकाइटिस में, ब्लडी वोमिटिंग में, उसके अलावा चेस्ट सफोकेशन में जिनको जो है ना वो सांस पर का मसला हो, उसके साथ निमोनिया के केस में भी ये मेडिसिन जो है ना वो बहुत अच्छा जो है ना वो रोल प्ले करती है। एक्लेफे इंडिका जो है ना ये एलिमेंट्री कनाल जो है ना उस पर बहुत अच्छा इसका मेडिसिन का जो है ना वो असर देखने में आता है। यानी एलिमेंट्री कनाल यहाँ से शुरू होती है हमारे ओरल कैविटी से, और जहाँ से हमारा खाना जो है ना वो हम इनटेक करते हैं, और एनएस जहाँ से हम स्टूल पास आउट करते हैं, तो इस तमाम ट्रैक पे ये मेडिसिन जो है ना वो बहुत अच्छा रोल प्ले करती है। अगर किसी को अल्सरेटिव कोलाइटिस हो गया हो, उसके साथ स्टूल जो है ना वो लूज़ हो गया हो, उसमें ब्लड की जो है ना वो शिकायत हो, स्टूल में ब्लड जो है ना वो देखने में आता हो, तो जिन आंतों में जो है ना वो एक गुड़गुड़ाहट जो है ना वो देखने में आती हो, तो ऐसे पेशेंट में ये मेडिसिन जो है ना एक्लेफे इंडिका जो है ना वो बहुत अच्छा जो है रोल प्ले करती है। कोलाइटिस को जो है ना वो ख़त्म करती है, उसके साथ ये डाइजेशन को इम्प्रूव करती है। एलिमेंट्री कनाल पे ये भी मेडिसिन का बहुत अच्छा जो है ना वो रोल देखने में आता है। ये और अल्सर जिनको पेट बड़ी आंत का अल्सर हो गया हो, छोटी आंत का हो, या स्टमक का अल्सर हो गया हो, ये अल्सरेटिव कोलाइटिस में ये मेडिसिन जो है ना वो बहुत अच्छा रोल जो है ना प्ले करती जो है ना थैलीसीमिया के केस में भी बहुत अच्छा जो है रोल प्ले करती है। थैलीसीमिया की ऐसी कंडीशन होती है जो बच्चों में विरासती जो है ना ब्लड का
डिसऑर्डर जो है ना वो देखने में आता है। और उसमें जो एक ब्लड होता है, एक प्रोटीन जो है ना जिसको हम हीमोग्लोबिन कहते हैं, वो बनाता नहीं है जिसम, तो जो कि आरबीसी का हीमोग्लोबिन जो है ना बहुत अच्छा अहम अंसर होता है। तो ऐसी कंडीशन में ये ऐसे लोग, ऐसे बच्चे जो थैलीसीमिया के पेशेंट हैं, जिनमें आरबीसी जो है ना वो टूट रहा होता है, तो उन केसेस में ये मेडिसिन जो है ना वो बहुत अच्छा रोल प्ले करती है। तो थैलीसीमिया के पेशेंट में ये मेडिसिन जो है ना बहुत अच्छा रोल प्ले करती है। उसके अलावा ऐसे लोग जिनकी स्पेलिन जो है ना वो सूज गई हो, जिनकी तिली जो है ना वो सूज गई हो, उसके साथ उनको जो है ना वो निमोनिया का मसला हो गया हो, उसके साथ शदीद किस्म की जो है ना वो कफ जो है ना, खांसी जो है ना वो देखने में आती है। और खांसी इतनी शदीद हो उसके साथ पेशेंट को जो है ना एक ब्लड का तबका जो है ना वो खांसते खांसते जो है ना वो बाहर निकल जाता हो। और ये हालत जो है ना वो कभी कभार जो है ना शदीद कोरोना कंडीशन में जो है ना वो पेशेंट को देखने में आती है। तो उन तमाम केसेस में ये मेडिसिन जो है ना वो बहुत अच्छा रोल प्ले करती है। ये आरबीसी को हेमोलाइसिस से बचाती है और प्रोटेक्ट करती है। ये मेडिसिन जो है ना इसमें G6PD में बहुत अच्छा रोल प्ले करती है। G6PD एक एंजाइम होता है जो हमारे आरबीसी में पाया जाता है, जो आरबीसी को प्रोटेक्ट करता है। और आरबीसी की हमारे जिस्म में जो है ना वो अक्सर टूटते रहते हैं, लेकिन ये जो G6PD होता है ये आरबीसी को प्रोटेक्ट करता है। और इसकी एज जो है ना 120 दिन होते हैं। आरबीसी की एज जो है ना टूटने की 120 दिन होती है, तो उसको ये प्रोटेक्ट करके 120 दिन तक पहुंचाता है। तो ये होम्योपैथी की मेडिसिन एक्लिफेन इंडिका जो है ना G6PD के केस में भी बहुत अच्छा रोल प्ले करती है, आरबीसी को टूटने से बचाती है। उसके अलावा ये जॉन्डिस में भी बहुत अच्छा रोल प्ले करती है। ऐसे पेशेंट जिनको पेट का अल्सर हो गया हो, अल्सरेटिव कोलाइटिस हो गया हो, उसके साथ निमोनिया का इशू हो, या फिर थैलीसीमिया के पेशेंट हो, तो इन तमाम केसेस में ये मेडिसिन जो है ना वो बहुत अच्छा रोल प्ले करती है। मलेरिया के केस में भी बहुत अच्छा रोल प्ले करती है। ऐसे लोग जो बाहर खुली फ़ज़ा में रहते हैं, या जो लोग अक्सर बाहर काम करते हैं और उसी वक्त उधर जो है ना उनको रहने के लिए वो ख़ास जगह नहीं होती, तो वो अक्सर जो है ना वो फीवर में मुब्तला हो जाते हैं। तो उसमें पेशेंट में भी आरबीसी जो है ना वो टूटते हैं आस्ता आस्ता। तो क्योंकि ये G6PD में बहुत अच्छा जो है ना वो मेडिसिन रोल प्ले करती है, तो मलेरिया में भी यही होता है, उनके जो है ना आरबीसी जो है ना वो टूटना शुरू हो जाते हैं और पेशेंट आस्ता आस्ता जो है ना वो कमज़ोर होता जाता है। ये मलेरिया के केस में भी ये मेडिसिन जो है ना वो बहुत अच्छा रोल प्ले करती है। इस मेडिसिन को जो है ना हमें कौन सी पोटेंसी में इस्तेमाल करना चाहिए और दिन में कितने टाइम इस्तेमाल करना चाहिए। होम्योपैथी की मेडिसिन जो एक्लिफेन इंडिका है ना, इसे हमें ट्यूब पोटेंसी में इस्तेमाल करना चाहिए। तो इसको लेने का तरीका ये है कि होम्योपैथी की मेडिसिन जो ट्यूब पोटेंसी में है, इसे अमूमन खाना खाने के बाद जो है ना वो इस्तेमाल करना चाहिए। तो इसके जो है ना 10 ड्रॉप्स जो है ना नीम गर्म पानी में इस्तेमाल करने चाहिए। और अगर किसी को इन तमाम साइन और सिम्टम जो है ना वो महसूस हो रहे हैं, तो ये मेडिसिन जो है ना सुबह दोपहर शाम जो है ना खाना खाने के बाद जो है ना 10 ड्रॉप्स जो है ना वो इस्तेमाल कर सकता है। होम्योपैथी की मेडिसिन जो है ना एक्लिफेन इंडिका निमोनिया के केस में बहुत अच्छा रोल प्ले करती है। इसके अलावा ट्यूबरक्लोसिस में जिनको ब्लड के साथ वोमिटिंग जो है ना उसकी शिकायत हो, या इतनी शदीद क्रोनिक कंडीशन में खांसी हो रही है जिसमें ब्लड का जो है ना तो तबका देखने में आए, उसके साथ ये तिली की सोजिश में भी बहुत अच्छा रोल प्ले करती है। G6PD में भी बहुत अच्छा रोल प्ले करती है। ये एक एंजाइम होता है जो हमारे ब्लड को जो है ना आरबीसी को प्रोटेक्ट करता है, तो इसमें भी ये मेडिसिन बहुत अच्छा रोल प्ले करती है। उसके अलावा ये हेमोलाइसिस ऑफ आरबीसी, यानी आरबीसी की तोड़ फोड़ जिन कंडीशन में होती है, उसमें भी ये मेडिसिन जो है ना बहुत अच्छा रोल प्ले करती है। जैसा कि मलेरिया में ये मेडिसिन बहुत अच्छा रोल प्ले करती है। इसके अलावा अल्सरेटिव कोलाइटिस में बहुत अच्छा रोल प्ले करती है। ऐसे लोग जिनको एलिमेंट्री कनाल का जो है ना वो अल्सर हो गया हो, पेट में अल्सर हो गया हो और स्टूल जो है ना वो लूज़ हो गया हो, तो स्टूल में जो है ना
ब्लड जो है ना वो देखने में आता हो, उस कंडीशन में भी ये मेडिसिन जो है ना वो बहुत अच्छा रोल जो है ना प्ले करती है। उसके अलावा थैलीसीमिया के पेशेंट जो है ना उनमें भी ये मेडिसिन जो है ना बहुत अच्छा रोल प्ले करती है। थैलीसीमिया के पेशेंट जो होते हैं उसमें बच्चों में अक्सर का जो विरासती डिसऑर्डर होता है हमारे ब्लड का, उनमें जो है ना जिस्म जो है ना एक प्रोटीन जिसे हम हीमोग्लोबिन कहते हैं वो ज़्यादा मकदार में नहीं बना पाता। तो हीमोग्लोबिन जो कि आरबीसी का बहुत अहम अंसर होता है, तो ऐसे बच्चों में जो है ना खून की कमी हो जाती है। तो ये होम्योपैथिक मेडिसिन एक्लेफेन का जो है ना आरबीसी को जो है ना वो प्रोटेक्ट करती है। तो इसलिए थैलीसीमिया के पेशेंट में भी ये मेडिसिन जो है ना वो बहुत अच्छा रोल प्ले करती है। प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं ऐसे ही होम्योपैथी की एक मेडिसिन के बारे में रोज़ नॉलेजेबल वीडियो जो है ना वो शेयर करता रहता हूँ। तो इसके लिए आपको मेरे चैनल को लाइक करना बहुत ज़रूरी है। थैंक यू।